بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسٹوڈنٹس کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے ٹھیک ہوں گے۔ آج کا جو لیکچر ہے ہمارا وہ ہے آپریشنل ایمپلیفائر چیپٹر 18 سے، ٹاپک نمبر 18.7۔ تو آپریشنل ایمپلیفائر کو ہم یہاں پہ ٹوٹلی کور کریں گے۔ سب سے پہلے تو ایک چیز کہ آپریشنل ایمپلیفائر ایک کمپلیکس انٹیگریٹڈ سرکٹ ہے، یعنی ہم اس کے اگر ہم بیسک انڈرسٹینڈ کریں، بیسک نالج جو ہے وہ یہ کہ ایک چھوٹی سی چپ ہے، چپ ود ایٹ لیسٹ 8 جو ہے وہ ٹرمینلز ہیں اس کے۔ اس کا جو سمبل ہے یا اس کی ریکگنیشن ہے وہ ہے IC741، اٹ از ٹرمز ایز این آپریشنل ایمپلیفائر۔ اب جو آپریشنل ایمپلیفائر ہے اس کی جو انٹرنل اسٹرکچر ہے اسٹوڈنٹس، وہ تو ایک کافی کمپلیکس میڈ اپ آف لاٹ آف ٹرانزسٹرز اینڈ ڈائیوڈز۔ ہمیں صرف اتنا یاد رکھنا ہے کہ یہ ہمارے لیے کچھ لاجیکل اور میتھمیٹیکل آپریشنز جو ہے یہ پرفارم کر سکتا ہے۔ تو آپریشنل ایمپلیفائر از این انٹیگریٹڈ سرکٹ، IC 741، اینڈ اٹ کین پرفارم ویریئس میتھمیٹیکل آپریشنز۔ اب اس کے جو ویریئس آپریشنز ہیں اس میں ہم ایک میجر آپریشن پڑھیں گے آپریشنل ایمپلیفائر، یا اس کے ہم دو یوز پڑھیں گے ایز این ایمپلیفائر، اور ایک ہم اس کا یوز پڑھیں گے ایز اے کمپیریٹر۔ تو ایمپلیفائر میں ہم پڑھیں گے ایز اوپ ایمپ، ایز انورٹنگ ایمپلیفائر، اور یہاں ہم پڑھیں گے آپریشنل ایمپلیفائر کی شارٹ فارم ہے اوپ ایمپ ایز نان انورٹنگ ایمپلیفائر۔ وی ول پروو دیٹ فار این انورٹنگ گین از مائنس R2/R1، اور فار ا نان انورٹنگ وی ول پروو دیٹ گین از اکول ٹو 1+R2/R1۔ کمپیریٹر کا کام ہوتا ہے ٹو کمپیئر ٹو سگنلس، ٹھیک ہے، اور وہ جو سگنلس کو کمپیئر کرنا ہے اس میں ہم یوز کریں گے کمپیریٹر ایز اے نائٹ سوئچ۔ ٹھیک ہے، تو یہ اس پورے لیکچر کا فلو چارٹ ہے جس طرح ہم نے اس کو آگے پڑھنا ہے۔ تو جو بیسک نالج ہے ٹرانزسٹر کا اسٹوڈنٹس وہ یہ کہ پہلی بات تو یہ ایک انٹیگریٹڈ سرکٹ ہے، ہم نے اس کے جو بیسک کریکٹرسٹکس یاد رکھنے ہیں، نمبر ون پہ اس کا نام IC741 انٹیگریٹڈ سرکٹ ہے، نمبر ٹو پہ اس کا جو سمبل ہے، ٹھیک ہے، سمبل اس کا یوں ہے کہ آپ کے پاس ایک ٹرائنگولر شیپ ہے جس میں یہ اس کا ایک آؤٹ پٹ ٹرمینل ہے، ایک اس کا پازیٹیو ٹرمینل ہے، ایک اس کا نیگیٹو ٹرمینل ہے۔ ٹھیک ہے، جو نیگیٹو سائڈ ہے اس کے وولٹیج کو وی نیگیٹو، جو پازیٹیو سائڈ ہے اس کے وولٹیج کو ہم وی پازیٹیو کا نام دے لیتے ہیں۔ جو نیگیٹو ٹرمینل ہے اٹ از نیمڈ ایز این انورٹنگ ٹرمینل۔ انورٹنگ کا مطلب ہے کہ اگر آپ اس کو ایک وولٹیج سگنل دیں گے اس فارم میں تو اس کو ایمپلیفائی تو کرے گا لیکن اس کا فیز چینج کر دے گا بائی 180 ڈگریز۔ اور پازیٹیو ٹرمینل کا مطلب یہ ہے، جو نان انورٹنگ ٹرمینل ہے، کہ اگر آپ اس نان انورٹنگ ٹرمینل کو سگنل دیں گے ایمپلیفائی کرنے کے لیے تو یہ اس کو اسی فیز میں رکھتے ہوئے ایمپلیفائی کر دے گا۔ یہ دو باتیں ہو گئیں۔ پھر ریزسٹنسز کی بات کریں تو اس کے انٹرنلی جو نیگیٹو اور پازیٹیو ٹرمینلز ہیں اس کے درمیان ایک بہت ہیوی ریزسٹنس، یعنی یہاں پر اس کا جو تھرڈ فیکٹر ہوگا وہ نام ہوگا ہائی ان پٹ ریزسٹنس۔ سو دیٹ نو کرنٹ کین فلو فرام پازیٹیو ٹو نیگیٹو۔ اس کا جو آرڈر ہوگا وہ میگا اوہمز میں ہوگا، ٹھیک ہے، دا ریزسٹنس بٹوین پازیٹیو اینڈ نیگیٹو
विल बी ऑफ द ऑर्डर ऑफ मेगा ओम्स। फिर इसी तरह जो आउटपुट टर्मिनल है उसका जो ग्राउंड के साथ एक कनेक्शन है, ठीक है, उसको हम कहेंगे इन आउटपुट रेजिस्टेंस, तो वेरी लो आउटपुट रेजिस्टेंस। वेरी लो आउटपुट रेजिस्टेंस और वो होगी ऑफ द ऑर्डर ऑफ फ्यू ओम्स। तो आउटपुट रेजिस्टेंस इतनी कम क्यों रखनी है, ताकि जो सिग्नल है वो इनपुट से मैक्सिमम अमाउंट में ट्रांसफर हो सके, कहां तक, आउटपुट तक। तो दो कैरेक्टरिस्टिक्स, हाई इनपुट रेजिस्टेंस एंड वेरी लो आउटपुट रेजिस्टेंस। फिर इसका जो पांचवा फैक्ट है वो है गेन। दो तरह के गेन्स आप पढ़ेंगे इसमें, एक है ओपन लूप गेन और एक है क्लोज लूप गेन। जो ओपन लूप गेन है, ठीक है, वो है द रेशियो ऑफ आउटपुट टू द इनपुट वोल्टेजेस, ठीक है, यानी बिल्कुल बायसिंग किए बगैर जो इसके डिफरेंसेस बन रहे हैं वी पॉजिटिव और वी नेगेटिव का डिफरेंस लेके, तो ये जो गेन है ये एटलीस्ट ऑफ द ऑर्डर ऑफ 10^5 है। अभी 10^5 का मतलब ये है कि ये किसी भी सिग्नल को इतने टाइम्स जो है वो एम्पलीफाई करने की एबिलिटी रखता है। और क्लोज लूप गेन्स वो हैं जो भी मैंने आपको इन्वर्टिंग नॉन इन्वर्टिंग में बताए, जो हम आगे प्रूव भी करेंगे, R2/R1 या फिर जो नॉन इन्वर्टिंग का गेन होगा 1+R2/R1। इनके साथ साथ दो बातें और याद रखनी है कि ऑपरेशनल एम्पलीफायर को एक्टिवेट करने के लिए दो टर्मिनल्स इसके बॉडी एजेस पर बने होंगे। यहां पर अप्लाई करना है +VCC और यहां पर अप्लाई करना है -VCC। ये बायसिंग वोल्टेजेस हैं जिनकी वजह से यूं समझ लें कि क्या होगा, ये ऑपरेशनल एम्पलीफायर एक्टिवेट होगा। तो ये आपके पास चंद करेक्टरिस्टिक्स हैं जो आपने इसके याद रखने हैं। अब इससे ऑनवर्ड जो हम चलेंगे वो हम पढ़ेंगे ऑपरेशनल एम्पलीफायर्स एज नॉन इन्वर्टिंग एंड इन्वर्टिंग एम्पलीफायर्स। जी तो स्टूडेंट्स, अब हम पढ़ेंगे ऑपरेशनल एम्पलीफायर्स एज इन्वर्टिंग एम्पलीफायर एंड एज नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर। मैं दोनों को कंपैरेटिवली सॉल्व कर दूंगा ताकि आपको दोनों एक ही साथ समझ आ रहे हैं। तो सबसे पहले आपने बना लिया ऑपरेशनल एम्पलीफायर, ठीक है, इसको आपने ये प्लस वीसीसी और माइनस वीसीसी देकर एक्टिवेट कर लेना दोनों साइड्स पे, प्लस वीसीसी और माइनस वीसीसी, ठीक है। फिर जब इसको आपने यूज करना है एज एन इनवर्टिंग एम्पलीफायर, तो आपने इसके नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करनी है इनपुट वोल्टेज। जब आपने इसे यूज करना है एज नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर, तब आपने कनेक्ट करना है इसके पॉजिटिव टर्मिनल के साथ इनपुट वोल्टेज। नंबर वन, दो रेजिस्टर्स R1 जो इनपुट रेजिस्टेंस है और R2 जो आउटपुट रेजिस्टेंस है, और इसे फीडबैक रेजिस्टेंस भी कहते हैं। ये वो रेजिस्टेंस है जो इनपुट को कनेक्ट कर रहा है आउटपुट के साथ। तो जब करंट फ्लो करेगा तो करंट R1 में से जो फ्लो करेगा वो होगा I1 और R2 में से जो फ्लो करेगा वो होगा I2। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको इस वे में कि इसकी इंटरनल स्ट्रक्चर पे नहीं जाना हमने, ये किस तरीके से करंट को कंडक्ट करके एज एन एम्पलीफायर काम करेगा। तो दो करंट्स हैं I1 और I2। अब देखिए, जो पॉजिटिव टर्मिनल है, याद रहे कि ये इंटरनली नेगेटिव से जुड़ा हुआ था, एक वेरी हाई रेजिस्टेंस है। अब पॉजिटिव टर्मिनल ये तो है ग्राउंडेड, यानी पॉजिटिव का वोल्टेज कितना है, 0 वोल्ट। तो पॉजिटिव कनेक्टेड भी है नेगेटिव से, तो नेगेटिव पे भी इस वक्त कितना वोल्ट अपीयर हो रहा है, 0 वोल्ट। तो आपको 3 वोल्टेज स्टूडेंट्स एक लाइन में नजर आ रहे हैं, वी इन नंबर 1, नंबर 2 पे 0 वोल्ट और नंबर 3 पे वी आउट। अब देखें, वी इन और 0 के दरमियान फ्लो करने वाला जो करंट है वो है I1। 0 वोल्ट और वी आउटपुट के दरमियान जो फ्लो करने वाला करंट है वो है I2, ठीक है। इसी तरह वी इन और 0 के दरमियान जो रेजिस्टेंस है वो है R1, 0 और वी आउटपुट के दरमियान जो रेजिस्टेंस है वो है R2। अब आपने इसको जब सॉल्व करना है तो आपने किरचॉफ करंट रूल अप्लाई करना है कि करंट फ्लोइंग टुवर्ड्स अ पॉइंट मस्ट बी इक्वल टू करंट फ्लोइंग अवे फ्रॉम दैट पॉइंट। अब एक तरतीब से चलना है, I1, इन दोनों को सॉल्व करना। तो I क्या होता है, V over R,
अब आपने लिखना कैसे, आई वन इज इक्वल टू वी इन माइनस जीरो डिवाइडेड बाय आर वन, यानी वी इन और जीरो वोल्ट इसके दरमियान जो रेजिस्टेंस एग्जिस्ट कर रहा है वो क्या कर रहा है, आर वन, तो आई इज इक्वल टू वी ओवर आर। आई टू, अब आई टू करंट जो है वो जीरो और वी आउटपुट के दरमियान है, तो उसी तरतीब में अब जीरो और आउटपुट, तो जीरो माइनस वी आउट डिवाइडेड बाय आर टू। अगेन लिसन, तीन वोल्टेजेस को आपने सिर्फ जहन में रखना है, इनपुट जीरो आउटपुट। ये जीरो क्यों हुआ, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव से कनेक्टेड है और दोनों सेम पोटेंशियल पर है। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लें, वी इन ओवर आर वन इज इक्वल टू माइनस वी आउटपुट ओवर आर टू। अब आपने क्या करना है कि क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है, आर टू को इधर आर वन को इधर, तो आपके पास वी आउट ओवर वी इन आ जाएगा माइनस आर टू बाय आर वन। तो ये सिंपली आपके पास गेन आ गया है किस एम्पलीफायर का, इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का। सिमिलरली नॉन इन्वर्टिंग पे आएंगे तो आप देखें, नेगेटिव को ग्राउंडेड किया एक तरफ, यानी एक साइड पे जो स्टार्टिंग इनपुट वोल्टेज है वो जीरो वोल्ट है नेगेटिव के साथ, जबकि पॉजिटिव को इनपुट वोल्टेज हमने दिया, तो याद रहे पॉजिटिव किसके साथ कनेक्टेड है, नेगेटिव के साथ, तो यही इनपुट अपीयर हो जाएगा इस जगह पर नेगेटिव टर्मिनल के साथ, और थर्ड नंबर पे आपके पास आउटपुट वोल्टेज है। फिर देखें उसी तरह तरतीब से, एक करंट आई वन है, अब जीरो और वी इन इनके दरमियान फ्लो करने वाला करंट क्या है, आई वन, और रेजिस्टर है आर वन। वी इन और वी आउट, वी इन और वी आउट इसके दरमियान फ्लो करने वाला करंट है आई टू, तो यहां पर करंट फ्लो करेगा आई टू। तो उसी तरह किरचॉफ करंट रूल कि करंट फ्लोइंग टुवर्ड्स अ पॉइंट मस्ट बी इक्वल टू करंट फ्लोइंग अवे फ्रॉम दैट पॉइंट, आई वन इज इक्वल टू आई टू। अब आई वन लिखना है, जीरो माइनस वी इन ओवर आर वन, फिर आई टू लिखना है, वी इन माइनस वी आउट डिवाइडेड बाय आर टू। अब इसको सिंप्लीफाई कर लें, माइनस वी इन ओवर आर वन इज इक्वल टू वी इन ओवर आर टू माइनस वी आउट ओवर आर टू। इस नेगेटिव टर्म को इस तरफ लाके पॉजिटिव कर दें, वी आउट ओवर आर टू, इस नेगेटिव को उस तरफ ले जाके पॉजिटिव कर दें, तो वी इन ओवर आर वन प्लस वी इन ओवर आर टू ये बन जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में ये वी इन को आपने कॉमन ले लेना है, तो यहां पर मैं डेरिवेशन कर रहा हूं कि वी आउट ओवर आर टू इज इक्वल टू वी इन, कॉमन ले लिया, अंदर आपके पास बच गया वन ओवर आर टू प्लस वन ओवर आर वन। अब आपने ये आर टू उस तरफ मल्टीप्लाई करना है, तो वी आउट इस वी इन को इधर डिवाइड कर दें, वी आउट ओवर वी इन बन गया। आर टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो आर टू दोनों टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई आएगा, आर टू बाय आर टू प्लस आर टू बाय आर वन। तो वी आउट ओवर वी इन कम्स आउट टू बी वन प्लस आर टू बाय आर वन। तो ये स्टूडेंट्स हमारे पास गेन आ गया किस एम्पलीफायर का, नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का, और देखें इसमें कोई नेगेटिव साइन नहीं है, यानी इसमें जैसा सिग्नल इनपुट देंगे वैसा ही हमें आउटपुट पर मिल जाएगा। अब इसी टॉपिक के एंड पे एक एग्जाम्पल है छोटी सी, उस एग्जाम्पल की मैं थोड़ी सी इलस्ट्रेशन आपको बता दूं कि वो एक 18.2 एग्जाम्पल है आई थिंक सो, कि आपके पास एक नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है, ये है उसका आउटपुट, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, ठीक है। अच्छा, उसमें किया ये हुआ है कि जो आपके पास नेगेटिव टर्मिनल है यहीं से एक वायर ले जाकर उसने आउटपुट के साथ कनेक्ट की हुई है, और इसका गेन पूछा हुआ है। अब गेन पे फॉर्मूला तो लगेगा 1 प्लस आर टू बाय आर वन। अब इस फॉर्मूला में उसने आर टू को जीरो, ठीक है, और आर वन को इन्फिनिटी क्यों लिया। देखें, अगर एक वायर एज इट इज
आउटपुट से जोड़ दी है, तो याद रखें ये आर वन नहीं है, ये आर टू है, क्योंकि ये फीडबैक है। अब चूंकि ये सिर्फ और सिर्फ वायर है, इसके दरमियान रेजिस्टेंस का सिंबल नहीं आ रहा, तो इट मींस के दैट वायर इज सपोज टू बी हैविंग अ जीरो रेजिस्टेंस। नंबर टू, आर वन पे तो कोई कनेक्शन ही नहीं है, यानी आर वन कनेक्टेड ही नहीं है, जैसे ये दो टर्मिनल्स हैं। अब इन दो टर्मिनल्स के दरमियान कुछ भी नहीं है, यानी मैं कह सकता हूं कि इनके दरमियान एक रेजिस्टेंस लगनी थी जो नहीं लगी, तो वो रेजिस्टेंस अभी क्या कंसिडर होगी, इन्फिनिटी, क्योंकि यहां से करंट गुजर ही नहीं सकता। आई वन इज टोटली इक्वल्स टू जीरो, तो जो रेजिस्टेंस लगी ही नहीं हुई यानी आर वन, वो क्या कंसिडर हो जाएगी, इन्फिनिटी कंसिडर हो जाएगी। तो आर टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो, आर वन की वैल्यू इन्फिनिटी, और इस गेन का जो फाइनल आंसर आ जाएगा वो वन आ जाएगा। और इसी तरह जो आप न्यूमेरिकल्स पे जाएंगे, तो वहां पर कुछ कंडीशंस यूं भी हैं कि एक ही जगह पर एक से ज्यादा इनपुट सप्लाई की हुई है, तो उसका कोई इतना जो है वो घबराने वाली बात नहीं है। इस रजिस्टर से करंट सपोज कर लें आई वन, इससे सपोज कर लें आई टू, तो इससे क्या हो जाएगा, आई थ्री। ये दोनों इनपुट करंट्स हैं, ये आपके पास आउटपुट करंट है, करना आपने फिर वही है, ऑल द इनपुट करंट्स मस्ट बी इक्वल टू ऑल द आउटपुट करंट्स। तो इस तरीके से आपने ऑपरेशन एम्पलीफायर को मेमोराइज कर लेना।